तो हाड़ा गाइस आप सब बेकार हो गया, बारिश भी हो रही है। तो अभी चलते हैं सीधा नीचे। वहाँ पर थोड़ी सी जगह दिख रही है मेरे को यहाँ से, उस पत्थर के पास। तो अभी चलते हैं वहाँ पर, देखते हैं है कि नहीं। गाइस ये है थोड़ी सी जगह यहाँ पर, तो यहाँ पर करते हैं। मेरे को राउंड ऑफ बैक फ्लिप नहीं आती है, तो यहाँ पर कर लेता हूँ प्रैक्टिस। तो अभी करते हैं प्रैक्टिस। देखो गाइस कितनी तेज़ बारिश हो गई है। अबे यार बारिश पता नहीं अब मेरे को प्रैक्टिस करने देगी कि नहीं। तो गाइस बारिश रुके ना रुके तो हम करते हैं प्रैक्टिस स्टार्ट। यार बारिश तेज़ हो रही है और धीरे धीरे, तो करते हैं प्रैक्टिस और चलते हैं घर पे। जल्दी जल्दी करते हैं प्रैक्टिस। तो गाइस अभी करते हैं प्रैक्टिस स्टार्ट। कैमरा लगाता हूँ कहीं जगह अच्छी जगह पे और करता हूँ प्रैक्टिस। तो गाइस करते हैं प्रैक्टिस स्टार्ट। थोड़ी थोड़ी बारिश रुकी है, तो भी करते हैं जल्दी जल्दी प्रैक्टिस।
आई होप कि आपको वीडियो देखकर मजा आएगा। तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब सब कुछ करना और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना। तो गाइस नेक्स्ट वीडियो भी जल्दी आएगी, तब तक के लिए बाय। तो गाइस मैं बहुत ज़्यादा लेट हो गया, तो अभी चलते हैं। ओके बाय। तो गाइस ये देखो रास्ते में मुझे क्या मिला, गिरगिट जो रंग बदलता है। मैं घर पे जा रहा था, अभी पैर रख देता है इस पे।